भाई टिकटॉक पे मुझे 2 से 3 चीजें इतनी अजीब लगती हैं। अजीब इसलिए कि वो सुन सुन के मैं पक गया हूँ यार, पक गया हूँ। 3-4 आवाजें हैं। एक आवाज तो वो है, ओ नो नो नो, ओ नो, ओ नो नो। कोई बात नहीं है उसमें, ना कोई ऐसा ह्यूमर है ना कोई कंटेंट है। एक बंदा सीढ़ी उतर रहा है, यूं ही बिल्ली उतर गई, ओ नो ओ नो ओ नो, पता नहीं क्या ट्रेन के नीचे आने वाला है ऐसे। इतना एनोइंग लगता है। हर बंदा ओ ओ ओ नो नो नो, ओ नो नो नो। और हमारी टिकटॉक की हसीनाओं को एक गाना मिल गया है और हर किसी ने इसके ऊपर बनाया। Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. ऐसा लगता है कोई छोटा सा बच्चा सामने से आ रहा है करता और आप करें आ बड़ी कर दी आ मुलार क्या